Hello friends, welcome to our Young IAS YouTube channel. This series is about short tricks. In this series, we will discuss short tricks of most expected topics. You can use these short tricks to solve the questions in around 5 to 10 seconds. You can use these tricks in exams like RRB, SSE or any one day exams. Okay, so let's get started. Today's topic of short trick series is finding the remainder. Okay, in finding the remainder, some of the basic questions which you constantly find in your exams, we will discuss that questions and what are the tricks which you can use to solve the questions as quickly as possible. Okay, so first let's start with the basic. What is the basic of solving the remainder problems? Okay, so the basic is dividend is equal to divisor into quotient plus remainder. Okay, so you have to remember this basic formula. On this formula we will build some of the short tricks. So with help of this this basic concept and plus some of the short tricks, you can easily solve most of the most expected questions in RRB, SSE or other one day exams. Okay, so let's get started. A number when divided by 899 gives a remainder 63. If the same number is divided by 29, the remainder will be. So this question was appeared twice, first time in 1999 and the same question was appeared in 2008. Okay, so you can see that this is quite a favorite question of SSE CGL which they have repeated twice in the exam. So whenever you have this kind of questions wherein if the value of R, which is remainder, is greater than the value of factor. Factor means, I will explain, factor, then we have to take the remainder R and divide by the factor to get the remainder. So if we take the example, if 24 is a remainder, and you have got 24 remainder by dividing the dividend by 6. Okay, so 6 is a divisor. So what will be the remainder? When divided by 2. So a number x which is divided by 6, you get a remainder 4. Similarly, the when a number, some number which has been divided, you get a remainder r, the value of the factor which is 2, it is a factor of the divisor, means the 2 is factor of 6. And the value of remainder is bigger than this divisor, then you can directly divide this remainder, directly divide this remainder by this by 2. Okay, so sorry, instead of 24 you should consider 21. So when you divide 21 directly by 22, you will get 2 tens are 20 and you will get a remainder 1. So you can directly get the remainder 1 even though you don't know which is the number, the x, you don't know the dividend, then also you can find the remainder. So we will apply the same formula to this. I will solve it here. In this question, the remainder which we get
is 63. ठीक है, एंड लेट्स चेक इफ 29 इज अ फैक्टर ऑफ 89. ओके, सो यू कैन टेल दैट डेफिनेटली 29 इज अ फैक्टर ऑफ 289 एंड द वैल्यू 63 इज बिगर देन 29. सो यू कैन डायरेक्टली डिवाइड 63 बाय 29. 63 बाय 29, ठीक है. सो 29 थ्री जा नहीं होगा, टू जा 18, वन कैरी 58, ठीक है. कितने बचे? 5. सो 5 इज द रिमाइंडर. ठीक है, सो दिस इज द ट्रिक विच यू हैव टू नो टू सॉल्व दिस काइंड ऑफ क्वेश्चंस. एक और क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करते हैं सेम टाइप का, ताकि आपके सब जो भी डाउट्स है वो क्लियर हो जाए. ओके, सो इन द नेक्स्ट क्वेश्चन द नंबर इज डिवाइडेड बाय 52 विच गिव्स अ रिमाइंडर ऑफ 45. इफ द नंबर इज डिवाइडेड बाय 13 द रिमाइंडर विल बी. नाउ यू कैन सी दैट इट इज क्लियर. 3 is a factor of 52, 13 is a factor of 52, 13 4s are 52. Okay. So first condition is clear. Second condition is the remainder should be greater than the number factor. So 45 is definitely greater than 13. So both the conditions are clear. Now let's go to the final step. Here we will divide 45 by 13. 13 थ्री इज़ आ 39, ठीक है. जीरो फाइव सिक्स, ठीक है. सो 2 इज द आंसर. इन दिस वे दिस टाइप ऑफ क्वेश्चंस यू कैन सॉल्व डायरेक्टली इनटू 5 to 10 seconds. अभी मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ इसलिए इसको 20 to 30 seconds लग रहे हैं, नहीं तो आप डायरेक्टली ये स्टेप पे स्किप कर सकते हो एंड यू कैन डायरेक्टली सॉल्व दिस काइंड ऑफ क्वेश्चंस इन अराउंड 5 to 10 seconds. ओके, नाउ लेट्स गिव इट अ फाइनल ट्राई. अभी इस ये क्वेश्चन के बाद ये क्वेश्चन आप कभी भी कहीं पर भी देखोगे यू कैन डेफिनेटली बी एबल टू सॉल्व इट, ठीक है. सो when the number is divided by 119 it leaves a remainder 19. If it is divided by 17 what will be the remainder? The question was asked in prelims SSC 2008, theek hai. So we have to clear the two conditions. One is the divisor should be factor of the other divisor. So 17 और 119, लेट्स चेक ये इसका फैक्टर है क्या. सेवनटीन फाइव नाइंटी एंड 17 सिक्स जा 2 4 कैरी 6 वन 6 1 142 सॉरी 102 कितना बचा 17 वन जा 17. So you can tell from here that 17 is definitely a factor of 119. Now this condition is clear. Now let's check if the remainder is bigger than this 19 and 17. 19 is definitely bigger than this, then the second condition is also clear. So now definitely we have to jump and directly divide this 19 and 17. 19 ones are
Okay, so 2. 2 is the answer, 4. So most of the questions, every time this one is a factor of this, so har time aapko check karne ki zarurat nahi. You when this type of question comes, there are 100 around 99% or even 100% chances that this will be a factor of this, and they are only expecting you to go to this step. ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चंस आएंगे तो कभी डरना नहीं है. यू डोंट हैव, दे डो नॉट एक्सपेक्ट यू टू सॉल्व एनी थियरम और विद डिफरेंट स्टेप्स. यू दे एक्सपेक्ट ओनली यू टू डिवाइड 19/17 एंड गेट द आंसर. सो यू कैन सॉल्व दिस टाइप ऑफ क्वेश्चंस इज अराउंड 5 to 10 सेकेंड्स. ओके, अभी आई डोंट थिंक सो एनी काइंड ऑफ डाउट्स माइट बी देयर फॉर दिस टाइप ऑफ क्वेश्चंस. सो नाउ लेट्स मूव टू अदर टाइप ऑफ क्वेश्चंस. नाउ द क्वेश्चन इज four the largest number of four digit, it exactly divisible by 88. So we have to find the largest four digit number which is exactly divisible by 88. Theek hai, so this type of questions wherein the largest four digit or smallest six digit, this type of questions have a particular method which you have to know. So when you know the method, you can solve this type of questions, and you can see this type of questions have been asked in 2016. Theek hai, so these are the most favorite type of questions which there are good number of chances that this might come, and if you don't know the method how to solve that, so you cannot solve this type of question. So to solve this type of question, the trick is, first is basic, like which is the largest four digit number. Yes, the largest four digit number is 9 9 9 and 9, 4 times 9. Okay, iske bare mein koi doubt nahi hai. ठीक है, अभी हम लोग इसको 88 से डिवाइड करेंगे. 88 कितना बचा, 119. अगेन 88 कितना बचा, 11. सो इट विल बी 3 and 9, एंड 3 जा 2 6 4. ठीक है, सो रिमाइंडर इज 55. ठीक है, सो अगर इसमें 55 कम होते, मतलब ये 55 नंबर डिजिट्स कम होते, तो डेफिनेटली ये नंबर 88 से डिविजिबल होता. सो हम लोग को क्या करना है, 999 से 55 को सब्सट्रैक्ट करना है. ठीक है, 9 9 4 4. So whenever they asked you largest number, only thing you have to do is you have to follow the two steps. You have to divide the divisor with the largest number. जो भी remainder आएगा वो remainder को dividend से subtract करना है. ठीक है, so इसके लिए भी around आपको 10 to 20 seconds लगेंगे, इससे ज़्यादा लगने की ज़रूरत नहीं है. Okay, so this is the trick to solve the largest number, and the trick to solve the smallest digit is, smallest six digit is, स्मॉलेस्ट सिक्स डिजिट नंबर क्या है, एग्जैक्टली 1. ओके, 1 2 3 4 5 6. नाउ वी हैव टू फॉलो द सेम प्रोसीजर, इसको 108 से डिवाइड करना है. वन नॉट एट, 9 जा 772. ये कैलकुलेशन बेसिकली मतलब इतना भी टफ नहीं है. यू हैव टू फाइंड द क्लोजेस्ट नंबर. अभी 9 108 और 1000 को अगर 108 से डिवाइड करना है, तो मुझे यहाँ पे समथिंग शुड बी क्लोजेस्ट टू द 972. 9 8 जा 72, 7 यहाँ पे आ जाएगा, 9 1 जा 9. ठीक है, सो 9 से क्लोजेस्ट नंबर चाहिए, तो डेफिनेटली आई विल गो डायरेक्टली फॉर द 9 रादर देन गोइंग फॉर 5 और 6. ओके, सो ये बेसिक कॉमन सेंस है. नाउ द रिमाइंडर इज 10 में से 2 गया 8, यहाँ पे आ जाएगा 9, और यहाँ पे हो जाएगा 9. 9 से 9 गया 0, 9 से 7 गया 2 0. ओके, नाउ 282,
द स्मॉलेस्ट जो पास वाला नंबर हमको कहाँ पे मिलेगा, यहाँ पे 1 है तो डेफिनेटली 2 पे मिलेगा, 2 8 16, 2 1 2, ठीक है। बचा हमारे पास 4, यहाँ पे हो जाएंगे 7, जो हो गया 6 0, ठीक है। अभी हम लोग को क्या चाहिए, 6 चाहिए, ठीक है। लेकिन हम लोग अगर 6 से मल्टीप्लाई करेंगे इसको तो 6 8 48 हो जाएगा, तो यहाँ पे 48 आएगा जो 40 से बड़ा होगा। सो वी विल गो फॉर द स्मॉलर नंबर 5 5 5 5, सो 5 40 एंड 5 1 5, बचे कितने 100, ठीक है। सो यहाँ पे हमको इसे सब्सट्रैक्ट नहीं करना है, इन द स्मॉलेस्ट स्मॉलेस्ट नंबर द ओनली डिफरेंस इज रिक्वायर्ड नंबर विल बी द स्मॉलेस्ट नंबर प्लस जो डिवाइजर है माइनस रिमाइंडर, ठीक है। सो 100008, ठीक है। सो आपको मेथड याद रखनी है तो इस टाइप के कोई भी क्वेश्चंस आएंगे, यहाँ पे 4 डिजिट लार्जेस्ट नंबर के जगह पे 6 डिजिट लार्जेस्ट नंबर आ गया, 6 डिजिट लार्जेस्ट स्मॉलेस्ट नंबर के जगह पे 4 डिजिट स्मॉलेस्ट नंबर आ गया। सो यू कैन सॉल्व एनी टाइप ऑफ क्वेश्चंस व्हेन यू नो द मेथड। सो ओनली थिंग आई वांटेड टू शो यू थ्रू दिस इज टू नो द मेथड। व्हेन यू नो द मेथड यू कैन डेफिनेटली सॉल्व ऑल द टाइप ऑफ क्वेश्चंस, सॉरी, यू कैन सॉल्व एनी टाइप ऑफ क्वेश्चंस when they are made up made out of these patterns, okay? So this is very मतलब बहुत ही expected type of questions है। आप अगर method समझ लेंगे तो ये type के कोई भी questions solve कर सकते हैं, ठीक है। Now move to next trick. In the next trick it is if B and C are the factors of A, if the number n is divisible by B and C, then it will be definitely divisible by A. Like if 2 and 3 is a factor of 6, ये तो आपको पता है 2 and 3 are factor of 6, ठीक है। So if 24 is divisible by 6, then 24 will be also divisible by 3 and 24 will be also divisible by, sorry, I am talking about remainder here. So remainder in both the cases will be 0, ठीक है। if the number has a remainder 0, then its factor also will have a remainder 0, ठीक है। आपको concept समझ गया, now let's apply it. ये question आया था SSC CGL SSC CHSL 2017 में, ठीक है। So which of the following number is completely divisible by 99, ठीक है। 99 के फैक्टर्स क्या है, 9 and 11 and 1, ठीक है। और भी बहुत सारे हैं लेकिन मेजर अभी 9 and 11 है जो हम लोग यूज करने वाले हैं। सो 9 का डिविजिबिलिटी क्या है, 9 का डिविजिबिलिटी है इफ सम ऑफ ऑल नंबर्स आर डिविजिबल बाय 9, देन इट इज देन द नंबर इज ऑल्सो डिविजिबल बाय 9। सो लेट्स टेक सम ऑफ फर्स्ट ऑप्शन 5 + 7 + 7 + 1 + 7, कितना होता है, 5 + 7 हो गया 12 + 7 = 19 = 20 = 27। सो 27 कितना, 9 3 = 27, सो इट इज डिविजिबल बाय 9। नाउ लेट्स चेक फॉर अदर फैक्टर, इन दिस द सम ऑफ ऑड प्लेसेस माइनस सम ऑफ even places is either 0 or 1 0 or 11, then it is divisible by 11. ये 11 का divisibility factor है, ठीक है। So let's check जो odd places कौन से है, 1 7 sorry okay वो actually it is plus minus हाँ, तो अगर मतलब जो भी बड़ा होगा वो पहले लिखना है, अगर इवन इवन नंबर का सम बड़ा होगा तो पहले इवन लिखना है, अगर ऑड नंबर का सम बड़ा होगा तो पहले ऑड लिखना है, तो इट डजंट मैटर व्हाट काइंड ऑफ साइन इट कम्स, ओके। सो 7 + 1 - 5
plus 7 plus 7, ठीक है, ये हो गया 8 माइनस 12 प्लस 1 19, ये हो गया 11, ठीक है. सो 11 आया तो इससे भी डिविजिबल है. तो 99 के जो दो फैक्टर्स है 9 और 11, ये दोनों से डिविजिबल है, तो ये नंबर डेफिनेटली 99 से डिविजिबल होगा, ठीक है. तो आपको हर नंबर को 99 से डिवाइड करने की जरूरत ही नहीं है. अराउंड मतलब 20 सेकेंड्स में आप जब डिविजिबिलिटी का कंडीशन चेक कर लोगे दोनों का, यू कैन डेफिनेटली फाइंड द ऑप्शन, ठीक है. सो इसमें वो लोग ने काफ़ी ज़्यादा ईजी कर दिया था, जो पहला ऑप्शन है उसका ही डिविजिबिलिटी फैक्ट आपको चेक करना था, ठीक है. तो वो सिर्फ यही चेक करना चाहते थे कि आपको ये जो बेसिक कंसेप्ट है वो पता है क्या, उसके जो दो फैक्टर्स है अगर वो दो फैक्टर्स का दो फैक्टर से डिविजिबल है, देन डेफिनेटली जो ओरिजिनल नंबर है जो वो दोनों का मल्टीपल है उससे भी डिविजिबल होगा, ठीक है. नाउ वी विल गो फॉर अदर मेगा क्वेश्चन. दिस इज समवॉट ट्रिकी, द कंसेप्ट इज द सेम बट इट इज समवॉट ट्रिकी, ठीक है. सो इसमें हम लोग को क्या बोला गया है, दिस क्वेश्चन अराइव्ड इन 2002 SSC CGL, ठीक है. सो अ सिक्स डिजिट नंबर विच इज फॉर्म्ड बाय रिपीटिंग थ्री डिजिट नंबर, फॉर एग्जाम्पल 256 और 678 678 एक्सेट्रा. सो एनी नंबर ऑफ विच ऑफ द फॉलोइंग फॉर्म इज ऑलवेज एग्जैक्टली डिविजिबल बाय. सो हम लोग का चार ऑप्शन दिया है कि कौन से नंबर से वो डिविजिबल है, ठीक है. तो हमको कौन से नंबर्स हैं वो नहीं बताया गया है, ये सिर्फ एग्जाम्पल दिया गया है, बट ये बोला गया है कि वो नंबर दो बार रिपीट हुए हैं. सो लेट्स टेक द नंबर एक्स वाई जेड. सो इफ दे आर रिपीटेड ट्वाइस देन द सिक्स डिजिट नंबर विल बी एक्स वाई जेड एक्स वाई जेड, ठीक है. अगर वो सिक्स डिजिट है तो कोई नंबर होगा वो जो सिक्स प्लेस पे होगा, कोई नंबर होगा जो फिफ्थ प्लेस पे होगा, ठीक है, कोई नंबर होगा जो फोर्थ प्लेस पे होगा, कोई नंबर होगा वो थाउजेंड प्लेस पे होगा, ठीक है, कोई नंबर होगा जो हंड्रेड प्लेस पे होगा, सॉरी ये यूनिट प्लेस है ये हंड्रेड प्लेस है, और कोई नंबर होगा जो यूनिट प्लेस पे होगा, ठीक है. सो हम लोग इसको ऐड कर देते हैं, जो x x को ऐड कर देते हैं, y y को ऐड कर देते हैं. सो x विल बी 0 0 1 0 0 x, y विल बी 1 0 0 1 0 y, एंड z विल बी 1 0 0 1 z, ठीक है. 1 0 0 1 कॉमन है सब में, 1 0 0 1 ले लेते हैं कॉमन, हो गया 100x प्लस 10y प्लस z, ठीक है. सो 1001 सब में है, तो 1001 डेफिनेटली फैक्टर है, तो ये तो फैक्टर है ही, ठीक है. लेकिन एक चीज़ हम लोग को और क्या पता है कि जो 1001 है वो उसके फैक्टर 7, 13 और 11 भी 1011 के फैक्टर है. जैसे 7 इंटू 11 इंटू 13 मल्टीप्लीकेशन ऑल्सो लीड्स टू 1001, ठीक है. सो यहाँ पे हम लोग छोटे से ऊपर गए थे, इन दिस कंसेप्ट वी विल गो फ्रॉम टॉप टू डाउन. इफ द बिगेस्ट नंबर इज डिविजिबल, द नंबर इज डिविजिबल बाय द मेन नंबर, देन इट्स फैक्टर विल ऑल्सो डिवाइडेड, ठीक है. तो अगर 6 से डिवाइड हो रहा है तो उसके फैक्टर से भी वो डेफिनेटली डिवाइड होगा. सो 7, 11, 13 जो इसके फैक्टर्स है इससे भी ये डिवाइड हो जाएंगे. सो ये भी उसके फैक्टर्स है. सो यहाँ पे जो ओनली दिया गया है, इसका मतलब ये क्वेश्चंस नहीं, मतलब ये भी और भी दूसरे फैक्टर्स है. सो यहाँ पे ओनली नहीं दिया है, तो डेफिनेटली 4 इन द आंसर, ठीक है. सो थैंक यू गाइस, आज के लिए इतना ही. इन नेक्स्ट क्वेश्चंस वी विल सॉल्व द एडवांस क्वेश्चंस ऑफ रिमाइंडर क्वेश्चंस लाइक इवलर मेथड्स एंड ऑल द अदर क्वेश्चंस. सो आई होप दिस वीडियो वॉज यूजफुल टू अस. इफ यू लाइक दिस वीडियो प्लीज शेयर एंड सब्सक्राइब. दिस विल मोटिवेट अस टू मेक मोर वीडियोज एंड हेल्प अस टू मीन्स मेक मोर वीडियोज. सो इफ यू लाइक दिस टेस्ट सीरीज एंड इफ यू वॉन्ट टू कंटिन्यू दिस टेस्ट सीरीज,
please like, share and subscribe and share it with your friends. And if you want to know more about more details about any government exams, like their syllabus, their test series and all that details, all the details are mentioned on our website, that is www.youngis.com. और अगर आपको ये टॉपिक से रिलेटेड कोई डाउट है या आपको और एक टॉपिक जो हम लोग ने कवर किया है पिछले सीरीज में, फाइंडिंग द लार्जेस्ट एंड स्मॉलेस्ट फ्रैक्शंस फ्रॉम द स्मॉल फाइंडिंग द लार्जेस्ट एंड स्मॉलेस्ट फ्रैक्शन, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप हमारे प्लेलिस्ट में जाके वो वीडियो भी फाइंड कर सकते हैं, ताकि आप मतलब वो टाइप के क्वेश्चंस भी आप इजीली सॉल्व कर सको अराउंड 5 to 10 seconds में. ठीक है. सो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब एंड डू विजिट अवर वेबसाइट. थैंक यू.